नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आज एक बहुत ही खूबसूरत किस्म का नज़ारा आपको दिखा रहे हैं हम। इस वक्त शकरगढ़ के इलाका बदवाल के करीब हम एक दरख्त के पास खड़े हैं, जिसमें आप देखेंगे कि ये दर्जनों के हिसाब से बिजड़ा, जिसको मकामी ज़ुबान में बोला जाता है, ये चिड़िया एक बहुत खूबसूरत रंग की चिड़िया होती है। ये एक मखसूस अंदाज में घोंसला बना के रहती है और आप देखें कि ये आंधियों और इस तरह के सख्त जो मौसम होते हैं उनका मुकाबला करने के लिए और इस मौसम में अपने बच्चे पालने के लिए ये घास फूस से घोंसला बनाती है, जिसको अनीस तारिक साहब ने अपने एक पंजाबी के शेर में यूँ बयान किया था कि कख सरूटी तीले चुड़ के घर नूं वांग स्वेटर होण के बाहर बिजड़ा झूटे लैंदा अंदरी ओहदे बचड़े रहन। और ये आप देख रहे हैं नज़ारा, ये बहुत ही मज़ेदार और ख़ूबसूरत किस्म का सीन है। और इस जगह के जो मालिक हैं, इधर साथ ही हमारे पास एक इकबाल साहब हैं, उनसे बात करते हैं और उनसे पूछते हैं कि आप इनको देख के क्या महसूस करते हैं। तो अभी ये देख रहे हैं, ये बंग के पौधे हैं नाजरीन। ये भी बड़ी एक मखसूस किस्म की ऐसी बूटी है जो कुछ लोगों के लिए तो ये बहुत मरगूब है और उसके बेशुमार इस्तेमाल करते हैं। और ये भी मुझे पता चला है, हुक्मार ने बयान किया है कि इसकी चटनी बना के अगर आप इस्तेमाल करते हैं उसकी मखसूस मिक़दार की हद तक, तो मैदे के लिए वो बहुत खूबसूरत, बहुत आला किस्म की दवाई है। तो इसका खैर इलाज और कई बीमारियों का भी लोग इससे करते हैं, लेकिन इकबाल साहब से पूछते हैं कि ये जनाब इस बांग की बूटी को और इन दरख्तों के साथ ही लगे हुए इस पौधे के खूबसूरत नज़ारे को देखते हुए ये बिजड़ों के मतलब हमें बताएंगे कि ये परिंदा कौन और कहाँ से आता है और इसकी क्या खसूसियात है। इकबाल साहब जी। जी सर, ये पहाड़ी परिंदा है, ये पहाड़ों से निकलता है। जी जी, जो शुमाली पहाड़ है ना कश्मीर के, जी जी, की, ठीक है, उनसे निकलता है। ठीक है। और ये इस मौसम में जो गर्म मौसम होता है, इसमें अपने घोंसले बनाते हैं। ठीक है। और जो नाले और जो दरिया होते हैं, उनमें जो पेड़ होते हैं उनको ज़्यादा पसंद आता है। ठीक है, ठीक है। तो ये आपको किसी तरह से कोई आज़ार या तकलीफ़ देता हो या इसकी वजह से कोई परेशानी कोई? ये माहौल की खूबसूरती है। वाह वाह। और इससे इंसान जो है वो खुश होता है इस परिंदे को देखकर। वाह वाह वाह, बहुत शुक्रिया जी, बहुत मेहरबानी। अस्सलाम वालेकुम।